मोमोज टाइप का। मुझे थोड़ा मजा आ रहा है, मैं फिसल के गिर ना जाऊं। मैं नहा लूं क्या? नहीं मत लो। बहुत ठंडा लग और यहाँ से बहुत दिन से बारिश नहीं हुई थी यहाँ पे, तो बहुत गर्मी टाइप का मौसम था और बहुत ही गर्मी, पसीना पसीना हो रहा था। अब तो और तेज हो रही है। मैं बड़ी